तो आज हम लोगों ने इस कार में बहुत सारी माचिसें चिपका दी हैं और अब ये बन गई है एक फायर कार और अब हम लोग इसको जलाएंगे और देखते हैं इस कार का क्या होता है। सो लेट्स बिगिन। और अब इसमें आग लगाते हैं। कार का जलने के बाद कुछ ऐसा हाल हुआ है और हम लोगों को क्या एक्सपेरिमेंट करना चाहिए, कमेंट्स में बताओ।